तो हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आज बहुत बढ़िया होंगे। तो आ गए हम आज एक और न्यू वायरल वीडियो के साथ में। जो हमारे पास है ये दो लाइटर जो मैं खरीद के लाया हूँ मार्केट से। तो आज हम इन दोनों लाइटर को जलाएंगे, देखते हैं कौन सा लाइटर ज़्यादा देर तक चलता है। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो करते हैं स्टार्ट इन दोनों। 3, 2, 1 स्टार्ट। इसकी आपको लाइटिंग कम दिख रही होगी, इसकी आपको ज़्यादा दिख रही होगी। ये भट्टी वाला लाइटर है और ये नॉर्मल है, पर ये चालू है, इसके अंदर से गैस निकल रही है। ये देखो। भाई साहब, भाई इसके अंदर से आग निकलने लगी है बाहर। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल में नहीं तो सब्सक्राइब करना। मिलती है जल्दी किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।